मास्क लगा लेती हूँ। ए बुढ़िया चल दे इधर, ये कोई मास्क है कोई, हट बुढ़िया। लगता है आज मेरी दादी को उस बुरे लड़के ने फिर से परेशान किया है। आज दादी के लिए एक मास्क बना ही देती हूँ। लेकिन दोस्तों मेरे पापा जिंदा होते तो कुछ और ही बात होती। दोस्तों मेरे पापा एक इंडियन आर्मी में थे, लेकिन दोस्तों मेरे पापा एक दिन सो रहे थे, उन पाकिस्तानियों ने उन पर हमला कर दिया, जिससे मेरे पापा देश के लिए शहीद हो गए। दोस्तों मैं एक गरीब लड़की हूँ, लेकिन दोस्तों मुझे थोड़ी बहुत ये कलाकारी आती है। अगर आप उस बुरे लड़के की तरह नहीं हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हिंद लिख देना। चलो इसे दादी को दे देती हूँ।